नमस्कार दर्शक बंधु, आपण मान प्रिय चैनल प्रकृतिर वरदान को अनेक अनेक स्वागत। आज आम गोटे होम रेमेडी बा घरोई उपचार विषय रे आलोचना करिबा, जोटा कि आपणक थंडा, मुंड बिंधा आउ गला दरज हेबा, तापरे नाकरु पानी गड़िबा, आ जर, काश, कफ ये सब को प्रतिहत करिबो। दिन को 2 थर ये काढ़ाटी पीवा पर आपण निश्चय आराम अनुभव करेंगे। तेबे आसंतु ये काढ़ाटी प्रस्तुत करवा। ये काढ़ाटी प्रस्तुत करने मु गोटे ग्लास पानी नहीं, तापरे आमे कौन सामग्री नहींचे आपन टिके देखि दियंतु। एतिपय आमे नहींचे शुंठी गुंड, जोटा कि आधा चामच पकेइबा, आ टिके लवंग, 2टी लवंग मु छेचिक रखिची, आठी जुआणी नहींचे गोटे चामच जुआणी, आ 2टी गुजराती, गुड़ गोटे चामच, कंचा हलदी छेचिकी गोटे चामच आम नहींचे, आउ तुलसी पत्र, कला तुलसी बा धला तुलसी जहाँ आपण पाखे थी ताको आपण नहीं पारे 5-6टी। एबे आमे ए गोटे ग्लास पानी रे ये सब जिनिस को ऐड कर देबा। आधा चामच शुंठी गुंड, जुआणी, लवंग, तापर आम रखीचे हलदी, कंचा हलदी की छेचिक रखीचे गोटे चामच, तुलसी पत्र 5-6टी, आ 2टी गुजराती ताको टिके छेची देबे, तापर गोटे चामच गुड़ देबे टेस्ट पाई। गुड़टा टिके गरम प्रकृतिर, तेणु आपण गुड़ गोटे चामच दे देबे। एबे आमे याकू सिझिबा को दबा। अधा हवा पर्यंत पानी देचे ग्लास, अधा ग्लास पानी रहा पर्यंत आपको आम सिझा को दबा, कम आंचरे सिझेबा। आमर काढ़ा ए प्रस्तुत हो गलानी। आम गोटे ग्लास पानी नहीं से बर्तन आधा अच्छी। ये काढ़ाटी को बर्तमान आम बंद करदे। जितेबले ठंडा हो ताको छाणिकी आपण पीबे। आमर ऋतु परिवर्तन जो हो बा पाग परिवर्तन जो हो, ठंडा, काश, कफ ये सब प्राय लगी रही। तेणु आपण घरे मिलुथिबा अति सहजरे आम रोषे घरे मिलुथिबा यही सब सामग्री को नहीं ये काढ़ाटी प्रस्तुत करी उपयोग करें, आ निश्चय उपकार मध्य पाइबे। या सहित आजिर भिडियोटी को ये रखा। पुणी आसंता भिडियो अति शीघ्र बनैबा को जाउची। रहूची। जय जगन्नाथ।